استاد، کوئی ٹیچر، کوئی ماں، کوئی جاہل ماں، کوئی ان پڑھ ماں. اشفاق صاحب کہتے ہوتے تھے تم لوگوں میں صبر نہیں ہے. تو ہم نے کہا ہم نے بے صبری سیکھی ہے. باقاعدہ آپ کو دیکھا، آپ کو دیکھا، کھانا نہیں آیا تو بے صبری، رزلٹ میں تاخیر ہوئی تو بے صبری، اگر سگنل پر رک گیا تو ٹاں ٹاں، باقاعدہ بیٹھ اس کے دل کرتا کے اوپر بیٹھ جائے. کہنے لگے صبر کا پہلا جو اگر منظر دیکھنا ہے تو جب سگنل بند ہو، کاروں کی لائن لگی ہوئی ہو، تمہارے جو ہاتھ ہیں وہ سٹیئرنگ پہ کانپنے نہیں چاہیے، وہ جو بے چینی ہوتی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. تو میں نے اسے کہا خان صاحب یہ نہیں ہو سکتا. کہنے لگے ہو کیوں نہیں سکتا. ہمارے گاؤں میں ہماری ایک تائی ہوتی تھی اور وہ تیلن تھی. تیلن یہ جو تیل نکالتے ہیں، اس کی اولاد نہیں تھی، میاں بیوی تھے. کہا جو تیلی تھا اس کے چہرے پہ دو تین بال تھے، باقی سارا کھودا تھا، اس کے بال ہی نہیں تھے، اولاد بھی نہیں تھی، اور دونوں کے آگے پیچھے بھی کوئی نہیں تھا، رشتے بھی ختم ہو گئے ہوئے تھے. تو زندگی میں اس تیلن کے لیے اس کا میاں تھا، اس کے میاں کے لیے اپنی بیوی تھی. دا اونلی اسٹرینتھ آف لائف، دا اونلی بائنڈنگ جس کے لیے وہ زندہ تھے. اچانک یہ ہوا کہ وہ میاں مر گیا. جب میاں مرا تو اس عورت کی تو زندگی کلیپس نہیں ہوئی، دیکھیں سب کچھ ہی ختم ہو گیا، نہ دائیں نہ بائیں، کس کے لیے جیے. وہ کہتے ہیں وہ روتی تھی تو رو رو کے اس کے یہاں باقاعدہ نشان پڑ گئے تھے، جیسے پرنالے سے پانی گرنے کے بعد. لوگ اس کو سمجھاتے تھے، کہتے تھے کہ صبر کرو، وہ کہتے تھے تمہارا کوئی مرتا تو تمہیں بتاتی نا کہ صبر کیسے کرو. پھر گاؤں سے کوئی آدمی گزرا، اس نے اس عورت کو روتے دیکھا، اس کو دکھ میں دیکھا، پریشانی میں دیکھا، تو اس کو بٹھایا اور کہا بی بی دنیا تو ایسی ہے، یہاں کسی کی گارنٹی نہیں ہے، لوگ آتے ہیں چلے جاتے ہیں. صبر وہ ہے جو دکھ کے آغاز میں ہو، اور جو صبر کرے، یہ لکھ لو میری بات کہ جو دنیا بنانے والا رب ہے وہ اس کے ساتھ ہر وقت ہر لمحے. اس نے پوچھا میں نمانی ان پڑھ جاہل، ایک تیلن میرے ساتھ بھی ہوگا؟ بابے نے کہا ہاں کیوں نہیں ہوگا، رب کا اپنا وعدہ ہے، جب تم نے صبر کر لیا وہ رب عرش سے اتر کے تمہارے ساتھ آ جاتا. خان صاحب کہتے ہیں فرام دیٹ ڈے، جب تک وہ مری اس کی زندگی میں ایک پیڑھی آ گئی. اس نے گھر سے ایک پیڑھی لی، وہ کپڑے دھونے جاتی کھالے پہ تو پیڑھی ساتھ لے کے جاتی، وہاں رکھ دیتی، کسی کو بیٹھنے نہیں دیتی، بچے آ کے بیٹھتے وہ دھکا دے دیتی، کسی گھر ملنے جاتی، کھانا لینے جاتی، ملنے جاتی، پیڑھی ساتھ جاتی. اب لوگوں کو نئی کروسٹی شروع ہو گئی، کیا ہے، واٹس رانگ وتھ ہر، کیوں یہ کرتی ہے ایسا. لوگوں میں تو بہت جلدی کروسٹی پیدا ہو جاتی. اب لوگوں نے پوچھنا شروع کیا، وہ ٹالتی رہی. پھر ایک دن لوگوں نے پکڑ لیا، عورتوں نے پکڑ کے بٹھایا کہ تو ہم کو تنگ کرتی ہے، ہمارے بچوں کو دھکے دیتی ہے اور اس پہ بیٹھنے نہیں دیتی. تو اس نے کہا میں کیسے بیٹھنے دوں، جب میں کہیں جاتی ہوں تو جو دنیا کا رب ہے سب سے بڑا، میرا سونا رب، وہ میرے ساتھ ہوتا. جب وہ میرے ساتھ ہوتا تو کیا اس کا میں اتنا آدر نہ کروں، اس کا اتنا احترام نہ کروں، اس کو اپنے ساتھ زمین پہ بٹھاؤں. دین ہی سیڈ کہ صبر فیتھ سے آتا ہے، صبر یقین سے آتا ہے، صبر ماننے سے آتا ہے، صبر پڑھنے سے نہیں آتا، صبر کہنے سے نہیں آتا، صبر بتانے سے نہیں آتا. چند سال پہلے میری جو سب سے چھوٹی بہن ہے، اس نے یونیورسٹی ٹاپ کی. بہنیں ویسے بڑی عزیز ہوتی ہیں، سب سے چھوٹی تھی، بہت لاڈلی. اس کے اچانک ایک روز میاں فوت ہو گئے. میں اس وقت نوائے وقت میں تھا اور سندھ سے ایک آیا ڈیلیگیشن تھا، ایسے بڑا ہال بھرا ہوا تھا اور میں ان کو سنبھال رہا تھا. جب میرے پاس چٹ آئی کہ آپ کے برادر اللہ ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور ہی از ان ہاسپٹل، ایسی چٹوں کا مطلب بہت کلیئر ہوتا ہے، آپ کو دکھ کم دینے کے لیے نرم کر کے دی جاتی. میں نے اپنے نائب کو بلایا اور کہا کہ یہ پروگرام، یہ چیزیں کسی کو مت بتانا، میں بس درمیان میں ذرا گھر سے ہو کے آتا. میں گھر پہنچا، ڈیڈ باڈی واز دیئر، سب لوگ، ایون میری اپنی وائف بے ہوش ہو کے وہاں گری، تین بیٹیاں اس کی، چھوٹی چھوٹی بچیاں تھیں اتنی اتنی. ایمبولنس میں نے کروائی، اب ہم ان کو چشتیاں لے کے جا رہے تھے. جب اکاڑا پہنچے تو میں نے ایمبولنس رکوائی، کھانا لیا. اب وہ برف لگی ہوئی درمیان میں، ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی، بچیاں بیٹھی ہوئی ایک سائڈ پہ، میں بیٹھا ہوا. تو
उन सबको मैंने खाना खिलाते खिलाते कहा अपनी बहन से कि सब लोग रो रहे थे, तू क्यों नहीं रोई? तो उसने कहा भाई ये सदमा तो सारी उम्र का है, जब जब मेरी आंखों में पीछे वो समंदर आता था आंसुओं का, मुझे वो हदीस याद आती थी कि अगर रब को पसंद वो सब्र है जो गम के पहले कदम पे होता है। वो उसकी अमानत थी, उसने ले ली। सारी उम्र मुझे भुगतना है, इन बच्चियों को पालना है, किसी ने मेरा साथ नहीं देना, मुझे लेके चलना है। और अब ज़हर घर में बाइंडिंग मर्द ही होता है, सहारा भी वही होता है। अल्लाह ने इंसानों को कवाम बनाया, उसके लिए कहना बहुत आसान था, मेरे लिए सुनना बहुत मुश्किल था। इसलिए कि ये किताब की बात नहीं है, जिस पे बीती हो वो बता सकता आप। वो सारा अजर, वो सारी कामयाबी उसके लिए होती है जो फेथ कर लेता है, जो यकीन कर लेता है, जो अच्छी बातों को लुकमे की तरह लेके कभी इधर लिया कभी इधर लिया, कभी यहाँ तकरीर कभी वहाँ तकरीर, और अंदर चीज़ उतरती नहीं है, कामयाबी वहाँ तो आती। दुनिया में इतने बड़े बड़े असूल, जाब्ते, कुलिये, कायदे, किताबें, अगर ढेर रख लगाया जाए किताबों का कामयाबी पे, विनिंग पे, तो एक आध बड़ा बैरी जहाज जो टाइटैनिक जैसा है वो तो ज़रूर डूब सकता है उन कामयाबी के असूलों की वजह से। अमेरिका में एक आदमी पहुंचा, उसका नाम था कार्नेगी, लोहार था। ये पहला आदमी था जिसने लोगों से मिलके थोड़े थोड़े पैसे जमा किए, फिर उसने बहुत बड़ी एक इंडस्ट्री बनाई और पहला ये अमेरिकी करोड़पति बना। उसने एक मौके पे कामयाबी के बारे में, विनिंग के बारे में कहा, और अजीब बात के उसने कहा जब सोना ढूंढने के लिए we start digging and we have to dig for hours and for days, मनों के हिसाब से मट्टी का ढेर लगता है और तब जाके एक जर्रा छोटा सा सोने का मिलता है। तो उसने पूछा what do you think, क्या हमने वो मट्टी निकालने के लिए इतना ढेर 200 मन मट्टी जमा की? क्या हम मट्टी की मोहब्बत में मुब्तला थे? हम तो उस छोटे से जर्रे सोने की तलाश में हो। ये जो इतने बड़े बड़े सेमिनार्स छोटे बड़े दाएं बाएं होते हैं, फी नफसे ही सेमिनार कोई चीज ही नहीं है, इट्स डिगिंग। अब मट्टी ढूंढते जाओ, कहीं रेत निकल आएगी, कहीं से रोड़ी निकल आएगी, कहीं से कुछ बजरी निकल आएगी, कहीं से कुछ निकल आएगा, पर हमको तो बीच में से वो एक सोने का जर्रा चाहिए होता है। वो इसके पास हो सकता है, वो आपके पास हो सकता है, वो आपके पास उस बेटे के पास हो सकता है। अच्छा, जब जब हम उस जर्रे की मोहब्बत में मुब्तला नहीं होते, वो जो पैशन होता है, वो जो कन्विक्शन होती है, अगर आप आसान जुबान में समझिए, इफ यू हैव कमिटमेंट, इफ यू हैव क्रेडिबिलिटी, इफ यू हैव करेक्टर, इफ यू हैव कर्टिसी, इफ यू हैव क्रिएटिविटी, एंड इफ यू हैव क्लैरिटी ऑफ थॉट एंड क्लैरिटी ऑफ द टारगेट ऑफ योर लाइफ, जो जो शख्स आपको सिखा देगा वो आपको विनिंग लाइन पे पहुंचा देगा। ये आपकी छोटी बहन सिखा सकती है जिसको आप बहुत डांटते हैं, ये आपके बड़े भाई सिखा सकते हैं जिनके बारे में हम गुस्से से भरे रहते हैं, ये अब्बा जी भी सिखा सकते हैं। आई डू रिमेंबर, अबू मेरे अल्लाह गरी के रहमत करे, कमाल अबू थे, बहुत सॉफ्ट। जिंदगी में कुछ दिन मुझसे वो नाराज़ भी रहे, वो चाहते थे जो पढ़ना मैं वो नहीं पढ़ पा रहा था। फिर जब रिजल्ट आया, उनकी मर्जी के खिलाफ मैंने बीए किया, तो यूनिवर्सिटी में मेरी पोजीशन आ गई, अखबार में फ़ोटो वोटो छपा, तो फिर मैं डरते डरते घर गया और हाथ बांध के मैं से खड़ा हो गया। वो अपने कमरे से निकले, ये वो डायरेक्टर एजुकेशन, उन्होंने आके मेरे माथे पे यहाँ हल्का सा बोसा दिया और वापस अपने कमरे में चले गए। फ्रॉम दैट डे टिल हिज डेथ, मेरी सारी जिंदगी उस दूसरे बोसे की तलाश में रही कि मुझे वो जहाँ चाहिए था। जब आप किससे मोहब्बत करते हैं, आप उसकी निगाह में उठना चाहते हैं, आप उसको शिकवा, कोई गिला या उसको कोई लोगों की शिकायत उस तक नहीं पहुंचने देना चाहते। अगर पहुंचाते हैं तो आप उसे मोहब्बत कहां करते हैं? रब आपसे नाराज, कोई मोहब्बत नहीं।
माँ आपसे नाराज, कोई मोहब्बत नहीं। बाप आपसे नाराज, कहाँ की मोहब्बत। दोस्त आपसे नाराज, कहाँ की मोहब्बत। कुछ अर्से पहले नवाए वक्त तो मेरे पास एक बच्चे का फोन आया, उसने कहा कि सर मैं बुरे वाला से आया हूँ और आपके उस्ताद का पोता हूँ। मेरे स्कूल में उस्ताद थे फकीर मोहम्मद निज़ामी साहब। मैं दफ्तर में आमतौर पर जूते उतार के बैठता हूँ, चप्पल मैंने पहनी होती है, सॉफ्ट आराम से बैठता हूँ। 8-10-12 घंटे गुजारने होते हैं, क्योंकि मैं 8 घंटे की नौकरी कभी नहीं की। जब जब काम करते हैं मोहब्बत से करते हैं, इश्क से करते हैं, तो ही आप खुशी से वो काम कर पाते। मैं लिटरली नंगे पाँव वहाँ से लिफ्ट के करीब गया उस बच्चे को, मैंने नहीं देखा हुआ था, सादा सा सांवला सा शलवार कमीज पहनी, उसको लेके मैं आया, बिठाया, खाना खिलाया, उसका हाल चाल पूछा। फिर उसको मैंने बताया कि तेरे दादा क्या कमाल आदमी, मेरे उंगलियों में पेंसिलें देने के उन्होंने मुझे मारा था, पर मुझे टेंस ठीक कराए और सुबह सुबह 0 पीरियड पढ़ाते थे और मुफ्त पढ़ाते थे और उन जैसा अच्छा साइकिल पे आते थे और उनके कपड़े इस्त्रीशुदा होते थे और जो एक दूसरे टीचर थे वो धोती दफ्तर में लटकाते थे और जाते हुए वो धोती पहन के जाते थे, शलवार वहाँ टांग जाते थे। तो जब उनको मैंने उसके दादा की बातें बताई, उसी रात को 11 बजे बुरे वाला से एक साहब का फ़ोन आया कि अख्तर अब्बास मेरा नाम फकीर मोहम्मद निज़ामी है। एंड देन ही स्टार्टेड वीपिंग। उसने कहा बेटा पता नहीं कितने सालों से मैं रिटायर हो गया था और इस घर में टूटे हुए बेंच की तरह पड़ा हुआ था एंड नोबडी बॉदर्ड मी। कभी किसी ने पूछा भी नहीं था कि मैं भी कभी कुछ टीचर रहा, मैं भी कभी उस्ताद रहा और मैंने भी कभी कुछ किया। उनका ख्याल था मास्टर रहा, मास्टरों ने ज़िंदगी में क्या करना होता। और आज जब उस बच्चे ने आके कहा कि तुम्हारे शागिर्द ने तुम्हारे पोते की इज्जत की तुम्हारी वजह से, मैं तो किसी को नहीं जानता था ना लाहौर में ना उस दफ्तर में, और उसने तुम्हारे बारे में ये कहा और तुम्हारे बारे में ये कहा, और दादा तुम इतने अच्छे आदमी थे, तुम इतने बड़े आदमी थे। तब उसने कहा बेटा मैंने सिर्फ तुम्हारा शुक्रिया कहने के लिए फ़ोन किया। उस शुक्रिया का लफ्ज़ चल उसका कोई जवाब दिया भी नहीं जा सकता, पर आई डू रिमेम्बर। ये जो इस तरह के लोग होते हैं आप इनको भूल नहीं पाते, और जब जब आप भूलते हैं आप अपनी जड़ें काटते हैं, आप अपनी बेस काटते हैं और अपने आप को बिल्कुल बेआसरा और बेसहारा कर पाते हैं। मैं आप सबके लिए दुआ करूँगा बहुत मोहब्बत के साथ, ज़िंदगी आपके लिए बहुत आसान हो और आपको अपने घर से वो लोग मिलें जो आपको विनिंग लाइन पे पहुँचा, आपको अपने दोस्तों में से वो लोग मिलें जो आपको टेम्पर भी करें और आपके दस्तों बाजू भी बने, आपसे मोहब्बत भी करें और आपको विनिंग लाइन पे पहुँचा, और आपको ऐसे असातज़ा मिलें जो खुद भी खूबियों वाले हों और बहुत सी खूबियों आप में भर दें। मैं किसी ऐसी दुकान को नहीं जानता कि जहाँ से इंजेक्शन मिलते हो खूबियों के, जहाँ से कोई ऐसी चीज़ मिलती हो जहाँ ला के डेंगू की तरह सबको वो इंजेक्शन दे दिए जाएं और हम सारे ठीक हो जाएं। इसके लिए आप मेरे लिए दुआ कीजिए, जब तक हम जिंदा होते हैं हमें कामयाबी चाहिए, जब तक हम जिंदा होते हैं हमें विनिंग लाइन पे जाने की आस, उम्मीद और आरजू होती है, और इसलिए हमें सारे कहते हैं कि आखिरी सांस में कलमा ज़रूर नसीब हो जाए। और जब लोग आपको छोड़ने जाएं वहाँ तो बहुत मोहब्बत से छोड़ने जाएं, और लिटरली दे शुड मिस कि इसकी रिप्लेसमेंट कोई नहीं। और अगर मस्जिद में ऐलान करना पड़े कि फलां फौत हो गया है उसका जनाजे के लिए लोग पूरे नहीं हैं, 3 सफ़े नहीं हो रही, तो बराहे करम आइए और जनाजे में सवाबे दौरान हासिल करें, तो इसका मतलब विनिंग बहुत दूर कहीं रह गई। वज़ीर आज़म बंदा बन गया हो और अपनी माँ की कब्र ढूंढता हुआ लाहौर आए और कब्र ना मिले और लोग किसी और की कब्र पे कतबा लगा के उसकी माँ की कब्र बना दें, तो विनिंग नहीं है वो। और जब वो अगली दफ़ा आए तो वहाँ कब्र भी ना हो और कतबा भी ना हो तो विनिंग नहीं है, ये मजाक बनता है। अल्लाह आपके लिए ज़िंदगी को बहुत आसान करे, ऐसे लोगों से आपको मिलवाए, ऐसे लोगों की मोहब्बत भी आपको अता करे कि जो आपकी ज़िंदगी में बोझ ना डालें, जो आपकी ज़िंदगी को सुख से भरें, आपके रिश्तों को सुख से भरें, खुद आपको अच्छा बनाएं
फलदा, मोहब्बत करने वाला और लोगों को खैर पहुंचाने वाला। एंड आई डू बिलीव, मैं आपको यकीन भी दिलाता हूँ, इसलिए कि मेरा इस पर आँखें बंद करके बिलीव है कि ऐसा करने से ज़िंदगी आसान होती है और कामयाबी मिलती है। अगर कामयाबी सिर्फ यही दौलत का नाम होता तो ये जितने दौलतमंद हैं इन्होंने हमको सांस नहीं लेने देना था, और कामयाबी अगर सिर्फ इल्म का नाम होता तो जितने आलिम थे वो सारे पागल होकर मरते रहे हैं, वो नॉर्मल होकर ज़िंदगी बसर नहीं कर पाए। और कामयाबी अगर किसी बड़े बड़े घरों का और पिलर्स का नाम होता तो ये जो बड़े पूरी दुनिया में पिलरों वाले घर और बस्तियाँ उल्टी हुई हैं उनका नहीं कोई निशान मिल पाता। कामयाबी किसी और पैकेज का नाम है और उस पैकेज में चीज़ें हर के लिए अलग अलग हैं, और वो हैं जो खुद जिसके अल्लाह के रसूल ने आसान तराजू दिया है कि जिस बात पे तुम्हारा दिल राज़ी हो वो नेकी है, और जिस बात पे तुम्हारा दिल ठुकता नहीं है और डोलता है वो गलत है, वो गुनाह है। एंड बिलीव मी, कामयाबी बाहर से ढूंढने वाले हमेशा ढूंढते रह जाते हैं, कामयाबी अंदर से मिलती है, यहाँ से। कामयाबी आपको अपने करीबी सर्कल से, फिर उससे बड़े सर्कल से, और फिर अपने रब से जुड़ने से मिलती है। जैसे अबीदी जब जाती है हम तरसते हैं, छोटे छोटे फिर वो ढूंढते हैं जहाँ से आधे घंटे के लिए बिजली चल सके, घंटे के लिए चल सके, और अगर ग्रिड स्टेशन से जुड़े हुए हों तो सालों फिक्र ही नहीं होती। अल्लाह करे कि आप सब जुड़े रहें बड़ी कामयाबी से, असल कामयाबी से, असल ग्रिड स्टेशन से, और हमको कामयाबी के लोगों से सवाल ना करने पड़े, इसका जवाब हमें अंदर से मिले और हमको बिल्कुल शराबूर कर जाए और हमें सुखी और आसूदा कर दे। थैंक यू वेरी मच कासिम, आपका और आप सबका। मुश्किल सवाल, काश मेरे पास कोई घड़ा घड़ा जवाब होता। मैं देखें, इन लड़कियों की तारीफ करना बहुत मुश्किल काम है। असली तौर पे मुझे हाथ जोड़ के आपकी तारीफ करनी चाहिए, आप महान हैं, आप बहुत अच्छे हैं, पर आप बिल्कुल अच्छे नहीं हो, ये ज़्यादा अच्छी, इसलिए कि ये हमें जोड़ के रखती हैं। ये जब बहनें होती हैं तो भी हमको जोड़ती हैं, जब बीवियाँ बनती हैं तो भी जोड़ती हैं। मेरी बीवी जब ब्याह के मेरे घर आई तो उसकी माँ ने उसको घर में कैंची नहीं दी जहेज में, मुझे शिकायत करनी चाहिए थी, तो उसने कहा कि मेरी अम्मा का बिलीव ये है कि बेटी को कैंची नहीं देनी चाहिए, सुई देनी चाहिए। तो मैंने कहा व्हाट नॉनसेंस, ये क्या फलसफा है? उसने कहा फलसफा ये है, सुई जोड़ने के काम आती है और कैंची काटने के काम आती है। मैं इतने लोगों की मौजूदगी में ये गवाही देता हूँ कि मैं अपने रब से इस कदर खुश हूँ कि उसने मुझे वो बीवी अता की जिसने मेरे घर को जोड़ा, मेरे रिश्तों को जोड़ा। मैं कभी कभी गुस्से में चुप हो जाता हूँ, कहता नहीं हूँ, पर मेरा मन होता है कि अब इससे बात नहीं करनी, पर वो हमेशा मुझको करती रही। मेरी माँ ने हमारे घर को, मैंने जिन जिन लोगों को देखा, देखे सारे दाने अच्छे नहीं होते, बहुत सी लड़कियाँ आती हैं घर को तोड़वा देती हैं, अभी इनको नहीं उनके माँ बाप बताते तो बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। अभी हमारे एक दोस्त थे, उनकी बीवी जब ब्याह की आई तो उसने कहा कि मुझे ब्रोस्ट बना के दो, उसने बनाया तो वो कटा हुआ था, उसने कहा ये क्या तरीका है, ब्रोस्ट इकट्ठा होता है एक ही पीस यानी एक ही यूनिट, उसने कहा नहीं मेरी माँ ने तो ऐसे ही मुझे बनाना सिखाया। इत्तेफाक से शाम को अपनी सास के घर गया, उसने कहा अम्मा इसने ठीक नहीं किया, इसने काट के पकाया, उसने कहा बेटा मैंने भी ऐसे पकाया था। इत्तेफाक से उनकी नानी भी मुलाकात हो गई, तो उसने कहा नानी ब्रोस्ट इकट्ठा होता है एक जैसा एक यूनिट, ये भी कह रही है ये भी कह रही है, तो वो कह रही आपने सिखाया, उसने कहा बेटा मैंने क्या सिखाना, मेरे घर में बड़ा बर्तन ही नहीं था, छोटा बर्तन था तो उसमें मैं काट के डालती थी। मेरे दोस्त हैं बहुत अच्छी इंडस्ट्री के मालिक हैं, वो उदास हो जाए तो अजीबोगरीब काम करते हैं। एक रोज़ उदास हुए तो रावी के पुल पे गाड़ी खड़ी की तो उतर गए, डाउन स्ट्रीम चल पड़े, कहने लगे कि वहाँ एक आदमी बैठा हुआ और मछलियाँ पकड़ रहा था, उसने मछली पकड़ी, पकड़ के रख के तो उसने गिट से मापा, तो जो गिट थी जब इतनी हुई तो उसने मछली उठा के पानी में फेंक दी, फिर
फिर पगड़ी वो छोटी थी उसने वो रख ली, फिर पगड़ी फिर वो बड़ी आई फिर उठा के फेंक दी। अब इन्हें बिल्कुल एबनॉर्मल बिहेवियर लगा कि ऐसा तो नहीं होता। तो उसके करीब गया, कहने लगे भाई साहब मैंने ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें देखी हैं ऑड अच्छी बुरी, ये बिल्कुल अनोखी चीज़ है, ये क्या है फिनोमिना, कोई फलसफा कोई कुलिया कोई कायदा? उसने कहा नहीं पाजी कायदा कोई नहीं है, मेरा फ्राई पैन छोटा है 10 इंच का जो उसके साइज की। अच्छा सच्ची बात है हमारे फ्राई पैन बहुत छोटे छोटे हैं, मोहब्बत छोटी सी है, असूल छोटे छोटे हैं, रिश्ते छोटे छोटे हैं, हम लोगों की आसानी से कदर नहीं करते, हम लोगों को आसानी से मानते भी नहीं हैं, और हम उनको देने पे भी आसानी से आमादा नहीं होते, नतीजे तो नहीं मिलता, ये तो देने से मिलता है। या आप मोहब्बत दीजिए ले लीजिए, रिस्पेक्ट दीजिए ले लीजिए। लड़कियों को अगर उसकी माँ ये सिखा दे कि मोहब्बत और खिदमत का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, तो लड़की कभी उस घर में नाकाम नहीं हो सकती जहाँ हमेशा नाकाम हो जाती। तो इसलिए हमें एज ए फादर एज ए ब्रदर एज ए सिस्टर अपनी बहनों को कुछ वैल्यूज़ ज़रूर देनी चाहिए, कुछ चीज़ें उनके साथ, जेवर हम सबको दिखाते हैं 4 तोले 5 तोले 7 तोले ऐसे बल्कि घूम घूम के दिखाते हैं, कुछ खूबियां भी साथ उनके पल्लू में बांधनी चाहिए, उनको सबमिसिव होना चाहिए, उनको मोहब्बत करने वाला, उनको दरगुजर करने वाला, उनको खिदमत करने वाला, उनको माफ़ करने वाला होना चाहिए। एंड बिलीव मी ये हो सकती हैं, लड़के ज़रा देर से होते हैं, इन्हें बहुत जल्दी अपने हुस्न पे नाज हो जाता है, मेरी है ना क्या बात है, और मेरा चेहरा, इन्हें अपनी तकरीर अच्छी लगती है, अपनी तस्वीर अच्छी लगती है। अल्लाह माफ़ करे, मैंने ऐसे ऐसे लोगों की किताबों पे तस्वीरें देखी हैं कि आईने टूट जाते हैं देख के, पर वो तस्वीरें छाप देते हैं, उस पर किताब नहीं बिकती। हाँ नहीं, ये थोड़ा मुख्तलिफ है, ये बेवफा बिल्कुल नहीं है, मर्द जितना वफा करता औरत उतनी नहीं करती, इसकी अपनी वो है वक़्त, इसकी अपनी कैपेसिटी है, मर्द की अपनी कैपेसिटी है। ओके, ये क्या है, हाथ है ना, इसमें पानी पिया जा सकता है, पर स्टार्ट मेंट पानी रखने के लिए नहीं बना, ये बोतल पानी रखने के लिए बना है, जब भी पानी डाला जाएगा इसी में डाला जाएगा, इसमें डालेंगे तो आप कहेंगे बहुत तोहीन की हिंदू हाथ में डाल के पानी पिलाते थे, ऐसे करते थे ऐसे करते थे। वफा के लिए रब ने औरतों को चुना, घरों को जोड़ने के लिए, बच्चों को संभालने के लिए रब ने औरतों को चुना, मर्द ये नहीं कर सकते। मैं अपनी बेटियों से बहुत मोहब्बत करता हूँ, पर आधे घंटे बाद मेरी बस हो जाती है, मैं कहता हूँ पैसे ले लो, जो खाना वो खा लो, आइसक्रीम खिला दूँगा चिप्स खिला दूँगा, अब जाओ यहाँ से। ये तुम लोग कार्टून देख देख के नहीं थकती, आप 2 घंटे बैठे रहे उसका वो जो है टॉम एंड जेरी, वो बाबा एक और मैं उसके बाद फिर नहीं सब्र कर सकता, माँ कर सकती है, वो 7 घंटे भी बैठेगी तो वो देखने देगी। सो अल्लाह ने हम पे जो जिम्मेदारी नहीं डाली वो फा करने की, ये आप पे डाली। तारीख में एक बहुत बड़ा उस्ताद गुजरा है, बेदम अपने चंद शागिर्दों के साथ खड़ा था, और शागिर्दों ने पूछा उस्ताद सिराते मुस्तकीम क्या होता है, उस्ताद ने कहा बड़ा आसान सा जवाब है, एक लकड़ी का शतीर ले आओ मैं तुम्हें जवाब दे दूँगा। वो लकड़ी का शतीर लेकर आ गए, उस्ताद ने ज़मीन पर रखा और सबको बारी बारी कहा कि तुम इस पर चल के दिखाओ, सब बारी बारी चले और सब उस पर पाँव रखते हुए दूसरी साइड पर चले गए, क्योंकि वो शतीर ज़मीन पर पड़ा हुआ था। उस्ताद ने दोबारा शतीर उठाया और एक नाले पर रख दिया, ये गंदे पानी का नाला था, उस्ताद ने शतीर रखा और सबको बारी बारी कहा कि इसके ऊपर चलो, सब चले और सब नाले में गिर गए। दोबारा उस्ताद ने शतीर रखवाया, उनको नहलाया धुलाया तैयार किया और कहा अब जब चलना तो सामने देख के चलना, नाले की तरफ देख के ना चलना। मैं ईमान से और यकीन से कहता हूँ अख्तर भाई का सारा लेक्चर ये इसमें बड़ी ख़ास बात थी कि सिमत बताने वाला था, हमें नाले से गिरने से बचाने वाला लेक्चर था, सारी गुफ्तगू ने ये बड़ी आसानी की कि ज़िंदगी भर ये बात याद रहेगी कि जिस तरफ चलना होता है जहाँ मंजिल होती है उस तरफ निगाहें होनी चाहिए, अगर दाएं बाएं अपनी एनर्जीज़ और फोकस बदले तो ये डर होता है कि हम इतनी खूबसूरत ज़िंदगी को नाले में ना गिरा दें। बहुत मेहरबानी आपकी, बहुत शुक्रिया।